हेलो फ्रेंड्स, अच्छे आपण फोन पुराणा हो गला आ स्पीकर जो साउंड आसे बहुत कम साउंड आसूसी किंबा स्पीकर साउंड ही आसुनी। तो केमी आपड़ ठीक करेंगे फोन स्पीकर साउंड को बढ़े पारे। आसी फ्री मुझे दुईट सेटिंग बतेबी जहाँ को निश्चय फोन कलापर फोन स्पीकर साउंड बहुत बढ़ी डीजे भाया साउंड शुणा मिले। फोन स्पीकर नुआ जदि आप जानापी चाहते केमी फोन स्पीकर साउंड को बढ़े पारे तो निहाती फ्री को शेष पर देखु। हेलो फ्रेंड, मो ना सत्य आप समस्त को स्वागत करुच्छे मोर रोपनाल TF ओडियारी वीडियो स्टार्ट करवा आगे गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टीपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलें ना। तो आसतु फ्रेंड, मुझे आपको जन दूसरी जदि आप फोन स्पीकर साउंड शुणा मिलूनी, बहुत कम साउंड शुणा जामी आप प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। इसी प्रथम निच मारे गोटे सेटिंग करा पड़ो। फोन सेटिंग्स ओपन करेंगे, यहाँ पर स्क्रोल करके तलक आसवे, तले देखिए ऑप्शन अच्छे सिस्टम सेटिंग एडिशनल सेटिंग ऑप्शन देखा मिले सिलेक्ट करेंगे। यार भितर देखिए ऑप्शन अच्छे एक्सेसिबिलिटी, जदि आपको ये ऑप्शन मिलूनी फोन रे सर्च करने सिलेक्ट करेंगे एक्सेसिबिलिटी। तापर ये हियरिंग सिलेक्ट करेंगे, ये देखिए तले ऑप्शन अच्छे मोनो ऑडियो, ये सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन कलापर स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम अच्छी प्रॉब्लम ठीक हो सेटिंग को ऑन करने। ये सब स्पीकर प्रॉब्लम ठीक हो सारी। एवं स्पीकर साउंड को केमी आप बूस्ट करेंगे, इसी मुझे जन दूसरी एस्ट्रू ये सेटिंग को क्लोज करी। एवं गोटे छोट ऐप डाउनलोड करा पड़ो। प्ले स्टोर को आसबि, सर्च रे क्लिक करेंगे, ये सर्च करने वॉल्यूम बूस्टर सबुठार ऊपर आपको ये आप्लिकेसन क्या मिले वॉल्यूम बूस्टर। जदि मुझे आपको रेटिंग देखिए 4.3 रेटिंग अच्छी 50 मिलियन अधिक डाउनलोड करी ऐप डाउनलोड करने ओपन करी। ओपन कलापर ये आप्लिकेसन पूरा ओपन हेन स्क्रीन रे एमती तले छोट साइज रे ओपन हम। तो मुझे आपको देखिए दूसरी ये ऐप ओपन करी। ओपन कलापर ये सेटिंग ऑप्शन क्लिक करी। तापर सेटिंग ऑप्शन क्लिक करी, तले ऑप्शन अच्छी मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सिलेक्ट करेंगे। ये 60% सिलेक्ट करेंगे, अधिका सिलेक्ट करेंगे ना स्पीकर डैमेज हो पारे। 60% सिलेक्ट करेंगे, तापर ये बेक करेंगे। ये देखिए दुईट ऑप्शन अच्छी, प्रथम ऑप्शन अच्छे वॉल्यूम, ये आप वॉल्यूम फुल करेंगे। ये हूँ आप फोन वॉल्यूम जमीक आप देखिपुर ये आप कम बेस करेंगे। तो ये फुल रखी, जब चाहिए किसी प्रॉब्लम हेनी तले ऑप्शन अच्छे बूस्ट, ये कौन करेंगे प्रथम ये 20% करेंगे। ठीक अच्छे 20% कलापर एवं निज फोन गोटे म्यूजिक कि भिडियो प्ले करके शुणे स्पीकर देखिए साउंड बहुत गुणा बढ़ी। जदि आपको लगुच 20% स्पीकर साउंड तथापि कम आसूसी ये कौन करेंगे 30% करेंगे। ठीक अच्छे एवं 30% म्यूजिक प्ले करके शुणे। जब तथापि लगुच आपको कम ताले ये 40% करेंगे, किंतु सांगे सांगे ये पूरा फुल करेंगे। जब फुल करेंगे एमती स्पीकर खराब हो पारे। निजे फास्ट देखिए केते आप फोन स्पीकर साउंड ठीक से शुणा मिलूँ। तो 40% देखिए बहुत गुणा साउंड आपको ये शुणा मिले। ठीक अच्छे जदि लगुच तथापि कम ताले आप फुल करेंगे, जमीक मुझे सजेस्ट कली एकाथरके 60% करेंगे 40% करेंगे। ठीक अच्छे जदि जब कम लगुच आप बढ़े पारे। ये कर सारापर देखिए स्पीकर साउंड 300 गुणा बढ़ी। स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम थिला सा ठीक है सहित स्पीकर साउंड बहुत गुणा बढ़ी जाए। निहाती दुईट सेटिंग करने देखिए स्पीकर आपन फोन स्पीकर नुआ भाया हो। जैसे आपको फ्री भल लगा फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे। जय जगन्नाथ।